जो फ्रेंड हमारी जो वीडियो होने वाली है वो वर्लपूल का GNF फ्रिज है, डबल डोर नॉन फ्रोस। ये 250 लीटर का रेफ्रिजरेटर है। तो इसमें जो प्रॉब्लम आ रही है वो नो कूलिंग की है। तो चलिए आज इस रेफ्रिजरेटर में नॉन फ्रोस में गैस चार्ज करते हैं। ऊपर फैन चला हुआ है और फिर भी इसमें कूलिंग नहीं बन पा रही है। तो चलिए बैक साइड में चलते हैं। तो ये देख पा रहे हैं हमने 1.5 साल पहले कंप्रेसर लगाया था 53 नंबर, और अब इसका जो है गैस चार्ज दिक्कत आ रही है। ये देखिए ऑयल है यहाँ पे, ये देख पा रहे हैं गैस लीकेज हो चुके हैं यहाँ से, और ये वाले भी यहाँ पर ये देख पा रहे हो ये गैस लीकेज हो चुके। तो फ्रेंड हमने ये है ना सफाई वगैरह करके अब हम यहाँ पे टांके वगैरह मारेंगे। पहले हमने जहाँ जहाँ से जॉइंट था वहाँ से हमने सब साफ़ कर लिया है। ये यहाँ से चार्जिंग लाइन भी हमें जोड़नी है और फिल्टर भी हमने काट लिया है। तो चलिए फ्रेंड हम अब आपको वो जोड़ के दिखाते हैं, तो वीडियो में बने रहे। अभी हम टांके वगैरह मार के आपको दिखाते हैं। तो आप जो देख पा रहे हो हमने यहाँ पे टाँका मार दिया और एक यहाँ पे टाँका मार दिया, और ये अभी फ़िल्टर जुड़ा नहीं है और ये चार्जिंग लाइन के लिए चालू हो गया। अब हमने वैक्यूम पंप चालू करते हैं। तो ये हमने वैक्यूम पंप तुम्हारा ये चालू कर दिया है, और ये हमने अब फ्रिज को वैक्यूम करने लगे हैं। जब प्रॉपर हमारे पाइप वगैरह जहाँ से अगर मान लो लीक मिलता है तो वहाँ से लीक मिलने के बाद में फ्रिज बंद कर फ्रिज के जहाँ से पाइप लीक मिलता है तो वहाँ से एकदम सफाई करके जो हमारा ये होता है ये आपका कुछ भी चीज़ हो जैसे रेगमाल वगैरह उससे साफ़ करके क्लीन करके फिर हमको ब्रीजिंग करनी है। तो ये हमने देख पा रहे हैं हमने सब चीज़ जोड़ दिया, प्रॉपर कर दी है। वैक्यूम हमारा 30% पे ही रुका हुआ है। 15 मिनट वैक्यूम करने बाद में हमने रोका हुआ था, तो हमारा वैक्यूम प्रॉपर है। तो फ्रेंड हमेशा ब्रीजिंग जो करनी होती है बिल्कुल क्लियर करके साफ़ करके ब्रीजिंग करें, टांका अच्छा लगेगा। तो चलिए फ्रेंड अब हम इसमें गैस चार्ज करते हैं। तो हमने गैस खोलनी है। अकेले थोड़ी वीडियो बनाते हैं, इसमें अकेले वीडियो बनाते हैं। तो चलिए आहिस्ता आहिस्ता हम इसमें गैस चार्ज करते हैं धीरे धीरे। तो अभी आप देख पा रहे हो ये धीरे धीरे देख पा रहे हो सुई ऊपर बढ़ रही है। तो फ्रेंड कोई भी गैस हो, कोई भी और 134 हो, 600 हो, 32 हो, 22 हो, 410 हो, कोई सी भी गैस हो, हमेशा धीरे धीरे चार्ज करें। तो कंप्रेसर का पंपिंग बैठने का डर नहीं होता है। यदि आप एकदम से लिक्विड डाल दोगे तो आपको फिर कंप्रेसर भी फट सकता है आपका, और दिक्कत भी हो सकती है आपको। ठीक है, तो इसको आराम से ही डालें रेफ्रिजरेंट को धीरे धीरे। तो देखिए अभी हम खोल रहे हैं और सुई ऊपर जा रही है धीरे धीरे। ठीक है फ्रेंड, हमेशा मशीन को प्रॉपर चेक करें। प्रॉपर चेक करने के बाद में ही कस्टमर को फॉल्ट बताएं। तो चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं। अभी हमने ये छोड़ दिया है, गैस डाल दिया थोड़ी सी। अब थोड़ी देर बाद हम कंप्रेसर स्टार्ट करेंगे। ये कंप्रेसर स्टार्ट कर दिया हमने, ये देख पा रहे हो लिक्विड जा रहा है अंदर वापसी। तो फ्रेंड हमेशा गैस आहिस्ता आहिस्ता धीरे धीरे चार्ज करें। ये माइनस में जा रही है यानी कि हमारी मशीन चौक है। तो अब हमें इसमें एंटी मोस्टर डाल के थोड़ी सी गैस चार्ज करनी है। चलिए अब हम एंटी मोस्टर डाल देते हैं। डालकर फ्रेंड फिर हम आगे दिखाते हैं आपको। दूसरी हमें गैस की कैन लगानी है, ये खाली हो चुकी है। चलिए दूसरी कैन लगा के दिखाते हैं आपको। ये हमने दूसरी कैन लगा दी है और हम थोड़ी सी शीशी खोलते हैं, बस ये खोली और ये बंद कर दी। ये देखिए तो थोड़ी सी खोली फिर बंद कर दी।
अभी हमारा कंप्रेसर उठ चुका है, यानी कि चोकिंग जो होती है हमारी वो खुल चुकी है। आप ध्यान दोगे अगर तो पहले ये सुई जो थी हमारी 0 पे थी, 0 से ऊपर नहीं थी। ठीक है, चलिए ये खुल चुकी है। इसमें भी थोड़ी सी गैस थी, ये भी खाली हो गई है और थोड़ी सी और गैस की कैन है, उसे लगाते हैं। उसे लगाकर हम आपको आगे दिखाते हैं। चलिए हम टेम्परेचर मीटर पर टेम्परेचर चेक करते हैं। ये देखिए 20 का टेम्परेचर आ गया, धीरे धीरे नीचे जा रहा है। तो फ्रेंड हमेशा टेम्परेचर मीटर लगाए रखे। देखिए 14 पे आ चुका है। इससे क्या होता है, हमारी कूलिंग की और गैस की पता चल जाती है, गैस पूरी हुई है नहीं हुई है, और कूलिंग का भी पता चल जाता है कि कूलिंग प्रॉपर हो रही है नहीं हो रही है। तो यदि फ्रेंड ये वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर पहली बार आया तो सब्सक्राइब करें। तो हमारे फ्रेंड कूलिंग परफेक्ट आ गया है और हमारा गैस भी पूरा हो चुका है। तो फ्रेंड यदि वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं, हमारा ये टेम्परेचर 9 का आ गया है, ये धीरे धीरे माइनस में चला जाएगा। तो फ्रेंड अगर किसी भाई को अगर